Hello, what's up, guys? This is Arun Jaiswal and you are watching your favorite and beautiful सा चैनल JEE लेटेस्ट कंसंट्रेशन रिपोर्टिंग न्यूज। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख पा रहे हैं, ये भारत देश की सबसे बड़ा हेडलाइन बन चुका मेडिकल के पीजी छात्रों को 3 माह जिला अस्पताल में करना होगा काम। हाँ तो दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही, एकदम सही है। जैसा कि आप देख रहे हैं, थंबनेल जो लगाए दैनिक जागरण के मुख्य पृष्ठ में निकला और ये दैनिक जागरण का अखबार कभी गलत होने वाला नहीं है। हाँ तो दोस्तों, 5 मिनट बैठ जाइए, एकदम कंसंट्रेट होके टॉपिक का धज्जी उड़ा देंगे, चिथिल कर देंगे, पूरी पोस्टमार्टम करके पूरी डिटेल में जाएंगे, एकदम टॉपिक को समझा कर आपको फील करा के ही जाएंगे। हाँ तो दोस्तों, ज़्यादा टाइम का चूतिया ना करते हुए चल गुरु हो जा शुरू। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख पा रहे हैं, तो चलिए हम बात करते हैं अपने टॉपिक के। देश भर के मेडिकल कॉलेज में व्यापक विशेषज्ञता में MD या MS कर रहे हैं सभी परास्नातक PG छात्रों को शैक्षणिक सत्र 2020 और 2021 में पाठ्यक्रम के तहत रोटेशन के आधार पर 3 महीनों के लिए अनिवार्य रूप से जिला अस्पताल में सेवाएं देनी होंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने थंबनेल में बताया, एकदम बात सही है, बिल्कुल सही है। आप पढ़ सकते हैं हेडलाइन में या दैनिक जागरण का अखबार पढ़ सकते हैं। अगर आपको पढ़ना है तो मैं लिंक भी दे दूंगा, कमेंट करके एक बार बताइए और वीडियो को एकदम शेयर करिए। हाँ तो चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। ये रोटेशन PG कार्यक्रम के 3रे, 4थे और 5वें सेमेस्टर में होगा। जैसा कि आप जानते हैं, जो PG करते हैं उनके बच्चे कई सारे सेमेस्टर चलते हैं, उसमें 3रे, 4थे और 5वें सेमेस्टर में होने वाला है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक के बारे में। भारतीय चिकित्सा परिषद MCI के स्थान पर गठित बोर्ड ऑफ गवर्नर की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक इस रोटेशन को डिस्क्रीट रेजिडेंसी प्रोग्राम DRP कहा जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने बताया इस प्रोग्राम को ये कहा जाएगा, इसका ये नाम है रेजिडेंसी प्रोग्राम DRP कहा जाएगा। और इसमें शामिल होने वाले PG मेडिकल छात्र डिस्ट्रिक्ट रेजिडेंट कहलाएंगे। परास्नातक चिकित्सा शिक्षा संशोधन नियम 2020 के मुताबिक संबंधित परास्नातक पाठ्यक्रम की अंतिम परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए डिस्ट्रिक्ट रेजिडेंट प्रोग्राम के संतोषजनक तरीके से पूरा करना अनिवार्य होगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो भी लोग इसमें सम्मिलित होंगे, इनको ये कार्य पूरा करना अनिवार्य होगा। जो लोग करेंगे उन्हीं को ये डिग्री मिल सकती है। हाँ तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक के बारे में। DRP का मुख्य मकसद परास्नातक छात्रों को जिला स्वास्थ्य प्रणाली से रूबरू कराना होगा और उन्हें जिला अस्पताल में उपलब्ध कराई जा रही स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं में शामिल करना होगा। जैसा कि जानते हैं, छात्र बाद में मेडिकल लाइन में ही जाते हैं, तो इन्हें पहले से ही ट्रेनिंग एक तरह से मान सकते हैं। तो बात करते हैं और आगे, साथ ही इसका मकसद उन्हें राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम के जिला स्तर पर क्रियान्वयन, निगरानी और मूल्यांकन के परिणामों से परिचित कराना है। तो हाँ तो दोस्तों, देखते हैं कि आप जैसा कि देख पा रहे हैं, मैंने पूरा डिटेल में बताया, एकदम समझाया। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, एकदम समझा के जाऊँगा, फील करा दूंगा। जो भी चीज़ पूछना है एकदम दबा के पूछिए, धक पूछिए। कमेंट और लाइक सब्सक्राइब ठोकिए, दबा के ठोकिए। और ये वीडियो हर एक नीट जो मेडिकल के छात्र हैं, एक विद्यार्थी के पास पहुंचाइए, जो दिन रात पढ़ाई करते हैं, मेहनत करते हैं, 10-10 घंटे 18 घंटे, उनके पास ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर पहुंचना चाहिए, क्योंकि उनके अपने टारगेट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। और मेरा काम है न्यूज़ पहुँचाना और आपका काम है न्यूज़ को शेयर करना। दबा के शेयर करिए, थम्सअप दबा के ठोकिए। जितना ज़्यादा थम्सअप होगा उतना ज़्यादा स्वैग होगा। तो हाँ तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, टाटा, ओके, थैंक यू।